एक छोटा सा प्यारा लड़का बगीचे में खेल रहा था। तभी उसने एक घायल चिड़िया को देखा। पास में चिड़ा बहुत परेशान था। लड़के ने प्यार से चिड़िया को उठाया और उसकी देखभाल की। कुछ दिनों में चिड़िया ठीक हो गई और दोनों खुशी से आसमान में उड़ गए। जाते जाते उन्होंने लड़के को धन्यवाद कहा, क्योंकि मदद करना ही सबसे बड़ी खुशी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।